इस कुत्ते को तो मारना ही पड़ेगा। बढ़िया बढ़िया। इस पिटबुल के बारे में हमें कपिल शर्मा की भाभी का फोन आया था। उन्होंने बताया कि इसको किसी ने सड़क पे छोड़ दिया है और लोग इसको यहाँ से वहाँ भगा रहे हैं। पर ये कॉल जिस जगह से आई थी वो एक तो हमारे फार्म से 2.5 घंटे दूर है और दूसरा हमारे पास फार्म पे कोई भी एनिमल रखने की जगह नहीं बची थी। पर एक बार जब पता लग जाए कि कोई मुसीबत में है तो बिल्कुल पीछे हट जाना भी आसान नहीं होता। हमने विनीता जी, जो अम्ब के ही पास नदौन में एक शेल्टर चलाती हैं, उनको संपर्क किया। पर जब 2 बारी प्रयास करने के बाद भी पिटबुल उनके हाथ नहीं आया तो हमने ये फैसला लिया कि हम जाके रेस्क्यू करेंगे और विनीता जी उसको रखेंगी। जब हम वहां पहुंचे तो वो सड़क के एक कोने में बैठा हुआ था और उसके कंधे पे एक बड़ा सा घाव दिख रहा था। हम धीरे धीरे उसके पास गए और हमने उसके सामने कुछ ट्रीट्स रखी। वो बड़े मजे से ट्रीट्स खाने लगी और हमारी तरफ बढ़ने लगी। उसके इस बर्ताव को देख के साहिल ने अपने हाथ से उसको ट्रीट्स खिलाने की कोशिश करी और वो बड़े आराम से उसके हाथों से भी ट्रीट्स खाने लगी। ये देख के सब निश्चिंत हो गए कि भाई ये तो बड़े आराम से पकड़ी जाएगी और रविंदर ने गाड़ी से केज भी निकाल लिया। पर यहीं पे हम चूक गए थे। जैसे ही उस पिटबुल की नजर केज पे पड़ी वो चौकन्नी हो गई और उसने 2 कदम ऐसे पीछे ले लिए जैसे उसको कोई पुरानी याद ताजा हो गई हो। और अब हमारी लाख कोशिशों के बाद भी वो हमारे पास नहीं आ रही थी। लग गया इसको पता। हमने कई ट्रीट्स उसके पास फेंकी पर वो इतना घबरा चुकी थी कि वो उठ के सड़क के दूसरे कोने में बैठ गई। लेकिन हालात बहुत अजीब से हो गए थे। एक तरफ तो वो डर के हमारे पास नहीं आ रही थी, पर दूसरी तरफ वो हमसे डर के भाग भी नहीं रही थी। यहां तक कि वो पूरे समय हमारी आंखों में आंखें मिला के बैठी रही। हम जब सड़क पार करके उस तरफ जाते थे तो वो सड़क पार करके इस तरफ आ जाती थी। जब कुछ देर तक यही खेल चलता रहा तो हम परेशान होकर अपनी वैन में बैठ गए कि क्या किया जाए। वो भी दूर जाके कंस्ट्रक्शन साइट के अंदर बैठ गई और हम पे नजर रखने लगी कि आखिर अब ये क्या करेंगे। ये ट्राई मार लेते हैं, बैठी है। हमने फिर गाड़ी वहीं जाके लगाई जहां पे वो बैठी थी और पीछे से नेट डालने के लिए कूदे, पर वो काफी तेजी से उछली और वहां से भाग गई। वो भागी भी बहुत दूर नहीं, बस सड़क के दूसरे कोने में जाके बैठ गई। हमने सोचा कि अगर हम वैन उसके पास अचानक से जाके रोके और उसके ऊपर नेट डाल दें तो शायद वो जल्दबाजी में समझ ना पाए कि उसके साथ क्या हो रहा है। पर गाड़ी उसके पास रोकते ही वो वहां से फिर भाग गई। इस चूहे बिल्ली के खेल में 2 घंटे बीत चुके थे। इसी सब में शाम होने लगी थी और हमें वापस भी जाना था क्योंकि जाने में भी 2.5 घंटे हमें लगने थे। अब क्योंकि हम देख चुके थे कि उस डॉग को चोट लगी है, उसको छोड़ के वहां से वापस आना भी मुश्किल था और ये जगह हमारे फार्म से इतनी दूर थी कि यहाँ दोबारा जाना भी मुश्किल था। यूं तो हम लोग अपनी रेस्क्यू किट में केज, नेट, पोलन रोप के साथ साथ डार्ट गन भी रखते हैं, पर आज से पहले हमने कभी डार्ट गन कुत्तों पे इस्तेमाल करी नहीं थी। एक तो कुत्ते बैलों के मुकाबले ज्यादा फुर्तीले होते हैं और दूसरा डार्ट गलत जगह लग जाए तो कुत्ते पैरालाइज भी हो सकते हैं। पर ये रिस्क लेने के अलावा इसको पकड़ने का अब हमारे पास कोई चारा भी नहीं था। हम निशाना दूर से नहीं लगाना चाहते थे, इसलिए ट्रीट्स डाल के हमने उसको अपने पास लाने की कोशिश करी। उसके आगे बढ़ते ही हमने अपनी पोजीशन ले ली। जब हमें लगा कि उसका पूरा ध्यान अब ट्रीट्स पे है तो हमने अपना निशाना साधा, पर गन को देखते ही वो डर के पीछे हट गई। साहिल ने भी 2 कदम पीछे ले लिए। अब जब उसका सारा ध्यान फिर से ट्रीट्स पे गया तो रविंदर ने इशारा किया और साहिल धीरे से आगे बढ़ा। उसने निशाना साधा और गन चला दी। डार्ट शरीर पे लगते ही वो बहुत तेजी से भागी। डार्ट उसके शरीर से निकल के गिर गया, पर बेहोशी की दवाई उसके शरीर के अंदर जा चुकी थी। थोड़ी दूर जाते ही वो बैठी और नशे की हालत में लेट गई। सो गई है, सॉरी। अब जाके चेक करते हैं। उसके लेटते ही साहिल आगे बढ़ा। अभी भी उसको पक्का नहीं था कि हमारा डार्ट उसको पूरी तरह बेहोश कर भी पाया है या नहीं, इसीलिए वो धीरे धीरे उसके पास जा रहा था। जब साहिल को कोई हलचल नहीं दिखी तो साहिल ने उस पर नेट डाल दिया। ले डंडा। पर वो अभी भी थोड़ा होश में थी क्योंकि जैसे ही साहिल ने उस पर नेट डाला वो उठ खड़ी हुई, पर अंत में उसने हार मान ही ली। उसकी आंखों में एक शिकायत सी थी। जाहिर सी बात है उसे थोड़ा ही पता था कि हम उसे मारने या कहीं फेंक देने के लिए नहीं बल्कि उसकी मदद करने के लिए उसको पकड़ रहे हैं।
विनीता जी के पास ले जाकर अगले दिन इसकी पालमपुर में जांच हुई। वहां जाके हमें पता लगा कि आखिर इसको क्यों अबैंडन किया गया और ये केज को देखते ही इतना डर क्यों गई थी। हमारी सोच आखिरकार हमारे पिछले अनुभवों पर आधारित होती है और हम अपने नए अनुभव इसी सोच के अनुसार परखते हैं। पालमपुर जाके पता लगा कि इसकी आगे की एक टांग टूटी हुई है, जिसकी वजह से शायद इसको अबैंडन कर दिया गया और फिर उसकी ये टांग सड़क पे गलत जुड़ गई है। वहां पे आए एक व्यक्ति ने हमें ये भी बताया कि वो जानते हैं कि इसको किसने अबैंडन किया है और वो इसको सारा समय एक केज में बंद रखते थे। जब विनीता जी ने उसको अपने बच्चों की तरह प्यार किया तो इस पिटबुल को समझ में आ गया कि हमने उसको कैद करने के लिए नहीं, आखिर उसकी मदद करने के लिए उसको पकड़ा था। तो अगर एक पिटबुल इंसानों के प्रति अपने रवैये को, अपनी सोच को अपडेट कर सकती है, तो इंसान पिटबुल के प्रति अपने रवैये को, अपनी सोच को अपडेट क्यों नहीं कर सकते।